ये मैंने लिया है 12-12 दराज की सेल से। इसमें से 11-11 दराज से सेल से भी कुछ चीज़ें ली थी जो कि बाद में दिखाऊंगी। तो ये जो थी मैंने बेसिकली इसलिए ली थी क्योंकि मुझे लगा कि ये जो है ना इजी होगी कैरी करने में, जैसे कि सर्दी का सीज़न है और गले ख़राब हो रहे हैं, नाक वगैरह बंद है, तो भाप के लिए आसानी होगी। लिया और कम्बल में अपने बेड पे लिया और उधर ही रख के जो है कम्बल में सो गया। तो इस पर्पज़ के लिए मैंने लिया था ये। तो ये देखें आप, ये किस तरह की है। सही है ये, वैसे जितनी छोटी लगती है ना उस हिसाब से तो ये काफ़ी मतलब अच्छी है तो ये बहुत छोटी, और इसका जो मटेरियल यूज़ किया हुआ है वो भी बहुत ही गंदा प्लास्टिक है, लेकिन फिर भी ये काम करती है। तो ये इस तरह की पैकिंग में थी और ये था उसके ऊपर कोई दराज का खुद का वो नहीं था। इसके प्राइस जो थे, प्राइस वाली इसके प्राइस हैं 516, कुल मिला के मतलब 516 बने हैं। 20 रुपीज़ डिलीवरी चार्जेस और जो बाकी होते हैं 119 रुपये उनके, 190 रुपये डिलीवरी चार्जेस वगैरह, और वो कैश ऑन डिलीवरी पे 20 रुपीज़। तो आजकल ये बड़ा दराज ने लगा लिया कि 20 रुपये जो है वो कैश ऑन डिलीवरी पे है। इससे भी चीज़ें जो है वो थोड़ी बहुत महंगी हो जाती हैं। तो स्टीम फिशर है, ये देखेंगे इस तरह से है, और ये जो है ना इसका ये तकरीबन 1 गिलास जितना जो है इसका वाटर टैंक है। तो मैंने इसमें कि थोड़ा सा पानी डाला हुआ है। इसके अंदर मैं आपको खोल कर दिखाती हूँ। ये एक मिलता है अगर कुछ चीज़ आपने डालनी हो तो, या कोई मेडिसिन वगैरह डालनी हो तो। ये खुलती नहीं है, ये नहीं खुलती, और ये इसके ऊपर रख दो और ये यहाँ से इसका जो बटन है वो ऑन कर दो। तकरीबन ये जो है ना 10 मिनट लगेंगे इसको अच्छी तरह बुलबुले बनने में, और फिर इसकी स्टीम बनेगी। फिर इस तरह से चलती है और फिर इससे इस तरह से स्टीम बनती है। ये छोटा है इसका फेस वाला, लेकिन चलें ठीक है, भाप लेने के लिए अच्छा है, लेकिन इससे में प्लास्टिक की बहुत स्मेल आती है जैसे ये चलता है। आवाज़ आ रही है ना गुड़ गुड़ की, और ये इसकी स्टीम भी बनेगी शायद। मटेरियल इसका भी कुछ गंदा है, लेकिन फिर भी इसका ये अच्छा है। इस फेशियल स्टीमर के बारे में रिव्यू अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करते हैं। थैंक यू सो मच। का कैमरा जो है वो इसको कैप्चर कर सकता है तो शायद आपको नज़र आए।